आपको भी ऐसी बहुत बार हिचकी आई होगी, तो क्या कोई आपको याद करता है तब हिचकी आती है? नहीं बच्चों, हमारे जो फेफड़े होते हैं उसमें श्वास का अंदर और बाहर होना वो सारा निर्भर करता है डायफ्राम के ऊपर। डायफ्राम पुश करते हैं तो हवा बाहर जाती है और डायफ्राम अंदर आते हैं तो हवा अंदर आती है। पर बेसिकली कई बार क्या होता है, डायफ्राम में थोड़ा इश्यू हो जाने के कारण आपकी जो वोकल कार्ड है वहां पे हवा अटक जाती है, जिसके कारण आपकी आवाज आती है हिच करके। तो इसी कारण हिचकी आती है। बेसिकली आपको अगर हिचकी रोकना है तो ठंडा ठंडा पानी पी लीजिए, या आपको शॉक देना बहुत जरूरी होता है उस टाइम पे, तो आपकी हिचकी हो जाएगी बंद। और यही है इसके पीछे का सॉल्यूशन। तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके सब्सक्राइब जरूर कीजिए बच्चों।